अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बज़ला फूड्स। और बज़ला फूड्स में मैं आपके साथ आज एक नई क्विक 5 मिनट रेसिपी के साथ हाजिर हूँ। आज की रेसिपी इतने मज़े की यमी रेसिपी है ना, इसका है नाम क्रिस्पी पोटैटो चीटोस बाइट्स। ये इतनी यमी बनकर रेडी हुई थी, लिटरली आप खाओगे ना, अब चीज़ के बगैर चीज़ का फ्लेवर आएगा आपका। और इसके बेसिक 3 इंग्रेडिएंट्स के साथ हम इसको रेडी कर लेंगे और घर के मसालों के साथ मैं आपके साथ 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 शेयर करूंगी ये क्या क्या मैंने इसमें डाला है। ठीक है, चीटोस मैंने इसको क्रश कर लिया पिन रोलर की मदद से। 1 प्याली मैंने पूरी बना ली थी 1 किलो आलूओं में। ठीक है ना, 1 किलो आलू लिए मैंने और 1 प्याली को क्रश कर लिए। तकरीबन 2 जो है बड़े वाले जो पैकेट होते हैं ना, वो 2 आप यूज़ कर सकते हो इसमें। चीटोस के फ्लेवर बहुत अच्छा आया था इसमें। ठीक है, और मैंने हाफ कप जो है इसमें कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया है। ठीक है, और इतना ज़्यादा ज़ुकाम हुआ है मौसम चेंज होने की वजह से कि मुझसे वॉइस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। खैर, आपके साथ वीडियो मैंने शेयर कर ली है, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। और मैंने ये देखिए 1 किलो आलू, उनके अंदर मैंने हाफ 1 कप जो है वो चीटोस डाले हैं क्रश करके, और आधा कप मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है। अब इसमें हाफ टी स्पून मैं नमक डालूंगी। नमक आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। काली मिर्च भी मैंने हाफ टी स्पून डाली है। दड़ा मिर्च भी हाफ टी स्पून डालूंगी। इधर चिकन पाउडर यूज़ कर रही हूँ, ये भी मैंने हाफ टी स्पून डाल। बेसिक घर के मसाले हैं, कोई फैंसी मसाला इसमें मैंने नहीं यूज़ किया। आप इसको हल्के हाथों से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि ये सब चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। अच्छे से डो हम इसकी रेडी कर लेंगे। ठीक है, ज़िंदगी में ना कभी कभी छोटी छोटी सिंपल सी खुशियाँ भी जो है हमें ना बहुत खुश कर देती है। छोटी छोटी सी बात से भी हम खुश हो जाते हैं, जैसे चाय के साथ गरम गरम स्नैक हो कोई, और बच्चों की प्यारी सी हंसी और मज़ेदार यमी सा। आपको ये ऑप्शन मिलने लगा है बच्चों के लंच बॉक्स के लिए, आपके गेस्ट के लिए, आपकी पार्टीज़ के लिए, गेट टुगेदर के लिए, टी टाइम स्नैक। आप इसको बनाएं, एंजॉय करें। और ये देखिए मैं आपके साथ ये एक शेप बना रही हूँ, मैं लीफ की शेप बनाने लगी हूँ। ठीक है, आप अपनी मर्ज़ी से अपनी पसंद की स्माइली शेप, राउंड में, स्टार में, किसी भी शेप में आप इसको बनाकर रेडी कर सकते हैं। ठीक है, ज़रा लुक अगर अच्छी हो तो आपको ऑटोमेटिक दिल करता है चीज़ खाने का। ठीक है ना, बच्चे बड़े खुश होके इसको पसंद करते हैं, खाते हैं, एंजॉय करते हैं। ठीक है ना, बस आज की रेसिपी जो है ना इसी तरह कुछ है, सिंपल प्यारी सी और हर किसी की फेवरेट होने वाली। इसके टेस्ट की बात की जाए तो सुपर है। ऊपर से क्रिस्पी, आउटसाइड क्रिस्पी है और इनसाइड सॉफ्ट, मतलब परफेक्ट कॉम्बो है ये हर चीज़ का। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसे लगे। ये मैंने बताया आपको एक तरीका, सिंपल आप स्पून पे रख के भी बना सकते हैं लीफ को, और इस तरह भी हाथ पे भी आप स्पून की मदद से इसको प्रेस करें और स्पून के पिछले हिस्से से आप इसके ऊपर बना लें लीफ की वेल्स। ठीक है, ये आप इस तरह भी बना सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, इजी वे है, कोई मुश्किल नहीं है। आप किसी भी तरीके से बनाकर इसको स्टोर भी किया जा सकता है। ठीक है, ये हमारे बनकर रेडी है। मैंने सारे रेडी कर लिए थे और मैंने आपके साथ 2 तरीके जो है इसके शेयर किए ताकि आपको मुश्किल ना हो इसको बनाने में। ठीक है, ये बन चुके हैं। अब हमने कढ़ाई रख ली है चूल्हे पे, इसमें डालेंगे हम घी और इसको कर लेंगे गरम। ठीक है, इतना बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना और बहुत ठंडा भी नहीं होना चाहिए, इतना हो कि इसको डालें और बबल्स बनना शुरू हो जाए। बहुत अच्छा सा टेक्सचर आएगा, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, यमी से बनकर ये चीज़ी चीज़ी चीज़ के बगैर ही बहुत अच्छे बनकर रेडी हो जाएंगे। ठीक है, और आपने मुझे फीडबैक ज़रूर देना है, आपको मेरी रेसिपीज़ कैसे लग रही है और किस तरह की आपको रेसिपीज़ चाहिए जो मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। ठीक है जी, इसको गोल्डन ब्राउन होने पे हम इसको डिश आउट करेंगे। किसी भी चटनी, किसी भी केचप, किसी भी डिप, किसी किसी भी सॉस के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। और अगर आपको चटनी पसंद है तो उसके साथ भी खा सकते हैं, बहुत लेवल का इसका टेस्ट आएगा। ठीक है, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर इजी यमी और क्विक रेसिपी जो है वो आपको जल्दी से जल्दी मिल सके और आप जल्दी से जल्दी आप अपने प्यारों के साथ शेयर कर सकें। ठीक है, इसको हमने गोल्डन ब्राउन कर लिया है। अब हम इसको निकालेंगे और सर्व करेंगे। मज़ेदार क्रिस्पी से चिटोस पोटैटो बाइट्स बनकर रेडी है हमारे। और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा।
गर्मा गर्म चीटोस पोटैटो बाइट्स आप अपने बच्चों के साथ शेयर करें और मुझे दे इजाज़त। और लिटरली मैंने यहाँ पे 3-4 खा लिए थे, आप चेक करते करते इतने मज़ेदार और यम्मी बने थे। ऐसी ईज़ी और क्विक रेसिपी के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।